हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, खूब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुशहाल होंगे। हम लोग भी बिल्कुल सब ठीक ठाक हैं। वेलकम बैक टू माय चैनल। और मिमी बहुत अच्छी हो गई है, उसकी हेल्थ पहले से बेटर है। और अभी थोड़ा थोड़ा उसको अभी भी कफ है स्टिल, क्योंकि यहाँ का वेदर ही कुछ ऐसा है, थोड़ा सा हार्श है। मेरे ख्याल से बच्चों की इम्यूनिटी यहाँ के वेदर को नहीं इतने अच्छे से झेल पाती है। और वो अभी सोकर उठी थी तो मैंने उसको चेंज करवा दिया है, हेयर ऑयलिंग कर दी है। एंड अभी मैं उसके हेयर कॉम कर रही हूँ। तो जब भी इसके हेयर कॉम करती हूँ ये बहुत रोती है। तो ये मेरी छोटी सी लड़ाई मेरी छोटी सी मिमी के साथ चलती ही रहती है। और आप लोगों के सबके बहुत प्यारे प्यारे कमेंट आए, थैंक यू सो मच। एक अच्छा सा रिश्ता हो गया है आप लोगों के साथ में। तो ये मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली जो कि मुझे बहुत सपोर्ट होता है। मुझे ऐसा लगता है जब भी मैं बहुत दिन हो जाते हैं ब्लॉग नहीं डालती हूँ, तो मुझे पता है मेरे व्यूअर्स भी समझ जाते हैं कि ब्लॉग इसीलिए नहीं आ रहा है कि कोई ना कोई रीज़न है। और जब मैं नहीं डालती हूँ तब भी मैं बहुत मिस करती हूँ मेरे ब्लॉग्स को और मेरे व्यूअर्स को भी। तो अभी मैं उसको ड्राई क्लीन करके अच्छे से उसको टाइडी अप कर दूंगी। देन मुझे एक प्रिपरेशन करनी है आज रात की मील के लिए। आज रात मैं बहुत अच्छा सा कुक करने वाली हूँ। स्नैक्स से लेके स्वीट डिश तक मैं पूरा प्रिपरेशन करूँगी और मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और साथ ही साथ मेरा घर का सारा काम हो चुका है। तो मैं ये पनीर ब्लॉक्स लेकर आई थी लुलू से। मुझे पनीर के ब्लॉक्स मिल गए थे और मैं हर बार सोच रही थी मुझे कब ये पनीर के ब्लॉक्स मिले। और साथ में मुझे ये गाजर भी मिल गई थी लाल वाली, जो इंडिया से ही इम्पोर्ट होकर आई है। और मतलब मैं वेट कर रही थी कब मुझे लाल गाजर मिले। तो आज मैं स्वीट्स में बनाने वाली हूँ गाजर का हलवा और पनीर से बना ली हूँ पनीर टिक्का। तो मिमी यहाँ प्ले कर रही है और मैं किचन में छोटे मोटे काम है वो कर लूँगी। मेरे पास मावा तो नहीं है गाजर का हलवा बनाने के लिए, तो मैंने ये फ्रेश मिल्क ले लिया है अलमराई कंपनी का। और इसी से मैं दूध को काट के हल्का मतलब मावा स्टाइल बना लूँगी, क्योंकि दूध से ही तो मावा बनता है। और ये गाजर जो कि कल रात देवजीत ने मुझे कद्दूकस करके दे दिया था, मतलब उन्होंने ग्रेट कर दिया था। मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था और जब मैंने सोचा टाइम मिलेगा तो मैं बनाऊंगी, तो मैंने सोचा आज ही बना लेती हूँ, नहीं तो फिर ये गाजर कहीं ख़राब ना हो जाए। तो दूध ऑलमोस्ट हाफ से भी कम हो गया था, उसमें मैंने गाजर ऐड कर दिया है। और ये जो दूध है वो ऑलमोस्ट 3 किलो के आसपास ये दूध था, 3 लीटर का। तो इसको मैंने सारा ही यूटिलाइज़ कर लिया मेरे सिर्फ 1 किलो के गाजर में, क्योंकि मावा नहीं है ना मेरे पास। तो दूध एकदम पक के एकदम गाजर ने सूख लिया है, गाजर काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो मैंने इसमें कोई भी घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया था। तो अब मैं इसको घी में भूनूंगी। उससे पहले मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से फ्राई कर लूँगी घी में, क्योंकि मैं आज ड्राई फ्रूट्स डाल के ही बनाने वाली हूँ। मैं ज़्यादा टाइम ड्राई फ्रूट्स ज़्यादा यूज़ नहीं करती स्वीट्स में, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है। मैंने ज़्यादा करके घी लिया है और जो गाजर मेरी पक चुकी है दूध में काफ़ी अच्छे से, उनको मैं घी में भी अब अच्छे से भूनूंगी, काढ़ूंगी, जैसे कि हलवा करता है सूजी का या कोई सा भी मूंग की दाल का हलवा, उस टाइप का ही गाजर का हलवा भी मैं घी में अच्छे से भूनूंगी। देन इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ जितने भी मैंने अभी ड्राई फ्रूट्स भून के रखे थे घी में, वो सब मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और साथ में मैं इसमें ऐड कर दूँगी इलायची पाउडर। तो सिंपल सा ये देसी गाजर का हलवा जो कि मैंने फ़र्स्ट टाइम रियाद में आकर बनाया है। मैंने कभी भी रियाद में एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लाल गाजर मिलेंगे, तो मुझे बहुत ही खुशी हुई। और हमने फ़र्स्ट गाजर का हलवा खाया इस सीज़न का, जो कि अब सीज़न जाने वाला है। तो कमेंट में बताइएगा ज़रूर कि गाजर का हलवा कैसा लग रहा है। तो पनीर भी यहाँ पे थॉ हो चुका है और इसको भी मैरिनेट कर लूँगी। पनीर काफ़ी अच्छा है, मतलब अमूल मलाई पनीर जैसे का इसका नाम लिखा हुआ था वैसा ही ये इसका टेक्सचर भी था, क्रीमी था, काफ़ी टेस्टी था। तो इनको मैं बड़े बड़े क्यूब्स में कट कर लूँगी, जैसे शेप मुझे चाहिए वैसे ही। और इनको फिर हम मैरिनेट कर लेंगे। तो मैंने बेसन को पहले से ही भून के रख लिया है मैरिनेशन के लिए। मैं अभी यहाँ पे लेने वाली हूँ
एक बाउल में दही, मेरे पनीर और जो मेरे वेजिटेबल्स हैं उसकी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे कर्ड लिया है। उसमें भुना हुआ मैंने सिंपल सूखा ही भुना है, बेसन को घी भी नहीं कुछ भी ऐड किया है मैंने इसमें। जिंजर गार्लिक का पेस्ट, नमक, लाल मिर्च पाउडर, किचन किंग मसाला, गरम मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर, और ये मैंने ऐड किया है मेहरान का तंदूरी मसाला पाउडर। तो इन सब को ऐड करके अच्छे से फेंट लेंगे पेस्ट को। दही काफ़ी अच्छी खट्टी थी तो मैंने इसमें नींबू ऐड नहीं किया। अगर दही खट्टी नहीं होती तो मैं इसमें थोड़ा सा लेमन जूस भी ऐड करती, तो उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पनीर को मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं अभी से ही पनीर को रात के स्नैक्स के लिए मैरिनेट करके रख दूँगी। एंड यहाँ पे मैंने क्यूब्स में ही अनियन, कैप्सिकम कट कर लिए हैं। ये कैप्सिकम मैंने पहले से कट करके रखे थे। अगर मुझे पता होता मैं पनीर टिक्के लेके बनाने वाली हूँ तो कैप्सिकम थोड़े बड़े साइज़ के करती, जैसे मैंने अनियन को अभी कट किया है, क्योंकि थोड़ा बहुत प्रिपरेशन पहले से कर लेती हूँ। तो यहाँ पे पनीर टिक्का मैंने अच्छे से मैरिनेट करके रख देना है। जब मैं बनाऊंगी तब मैं इसको इस तरह से एक सीख में डाल दूंगी। तो मेरे पास सीख तो थी नहीं, तो मैंने एक जुगाड़ किया। ये मेरे पास पहले से एक स्टिक रखी हुई थी जो कि एल्यूमिनियम की स्टिक थी, वो यूज़ कर लिया मैंने। जो हमारा गैस स्टोव है उसके ऊपर 2 बर्तनों के सहारे से, एंड बहुत अच्छा सा इसमें एक स्मोकी फ्लेवर आया और काफ़ी अच्छे से सारा जो मिक्सचर था वो बहुत अच्छे से सिक भी गया। तो अभी साथ में पनीर टिक्के के साथ में प्रिपेयर कर लूँगी मैं धनिया पत्ते की चटनी। यहाँ मैंने धनिया पत्ता लिया है और आधे से भी कम में पुदीना पत्ता लिया है, और उसमें ऐड कर रही हूँ मैं सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट, और गार्लिक, हरी मिर्च और नींबू, बस दैट्स इट। इससे ज़्यादा मैं इसमें कुछ भी ऐड नहीं करने वाली हूँ। एंड हमारा पनीर का टिक्का भी रेडी है और हमारी चटनी भी रेडी हो चुकी है। तो ये स्नैक्स प्लेटर रेडी हो गया है। डिनर में मैं सबसे पहले प्रिपेयर करने वाली हूँ जीरा आलू, काले जीरे आलू की सब्ज़ी, जो कि पाकिस्तानी स्टाइल में मैं प्रिपेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, इसमें मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल डाला है, 3 मैंने बड़ी हरी मिर्च डाली हैं, कलौंजी ऐड किया है जो कि काला जीरा भी बोलते हैं, और साथ में मैंने जो आलू कट करके रखे थे क्यूब्स में वो ऐड कर दिया है। हल्दी और नमक डाल के थोड़ी देर इसको भाप में पकाएंगे जब तक कि आलू थोड़ा सॉफ्ट नहीं हो जाता। उसके बाद ही मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। वाइल मैं दाल की प्रिपरेशन कर लेती हूँ। तो दाल मैंने यहाँ पे अरहर की बनानी है और ये मैं बिना प्याज और गार्लिक के बनाने वाली हूँ। तो यहाँ मैंने सरसों का तेल लिया है जिसमें साबुत गरम मसाले, दालचीनी, इलायची, लौंग डाली है, जीरा डाला है, और अब मैं डाल रही हूँ टमाटर, हरी मिर्च और अदरक मैंने ग्रेट करके डाला है। हरी मिर्च को मैंने स्लाइस कर लिया था 2 पीस में, एंड टमाटो को मैंने क्यूब्स में कट कर लिया था। एंड अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। सबसे पहले मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ, हल्दी पाउडर, उसके बाद किचन किंग मसाला, धनिया पाउडर, और साथ में मैं ऐड करने वाली हूँ लाल मिर्च, देगी लाल मिर्च। और उसके बाद हम इस मसाले को तेल छोड़ने तक पका लेंगे, जब तक ये जो हमारा मिक्सचर है वो तेल नहीं छोड़ देता। उसको मैं अच्छे से अब चलाने वाली हूँ, और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे जिससे कि जो हमने मसाले ऐड करे हैं वो जले नहीं। और जब ये मसाले अपना ऑयल रिलीज़ कर देंगे तब मैं इसमें अरहर की जो दाल मैंने पहले से ही भिगो के रखी है वो इस मसाले में ऐड कर दूंगी, और उसके बाद 3 से 4 सीटी लगेगी इस दाल को कुक होने में। उसके बाद हम एक और तड़का लगाएंगे, बट अभी मैं दाल को ऐड करके पहले 3-4 सीटी लगा लेती हूँ। और जब तक ये दाल मेरी प्रिपेयर हो रही है और तब तक मैं अपने आलू की सब्ज़ी को भी देख लेती हूँ वो कितना रेडी हो चुका है। तो यहाँ मैंने आलू की सब्ज़ी में थोड़ा सा पानी और ऐड किया था, और खूब अच्छे से जो सब्ज़ी है वो फ्राई भी हो गई है और सॉफ्ट भी हो गई है। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ लमसम मसाले, ज़्यादा मसाले ऐड नहीं कर रही हूँ। धनिया पाउडर और नमक, हल्दी तो पहले ही मैं इसमें ऐड कर चुकी थी, तो मैं इसमें अब ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा किचन किंग मसाला और आमचूर पाउडर।
तो ये 3-4 मसाले इसमें ऐड करने के बाद मैं इसमें पानी डाल के लिड लगा के थोड़ी देर और पकाने वाली हूँ, जब तक आलू गल नहीं जाते हैं। सो गाइज़, अभी दाल में एक और तड़का लगा लेंगे। दाल रेडी हो चुकी है, तो लास्ट तड़का में मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैंने घी ऐड किया है और साथ में ऐड किया है थोड़ा सा सरसों या राई भी ले सकते हैं। और उसमें मैं ऐड कर रही हूँ हींग भी, करी पत्ता और साबुत लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैंने गरम मसाला पाउडर और देगी लाल मिर्च ऐड किया है। अच्छे से तड़का जब पक जाएगा तो इसको दाल में ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए दाल को ढक देंगे। बाद में मैंने इसमें धनिया पत्ता ऐड कर दिया था, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है धनिया पत्ते का भी। हमारे आलू भी पक चुके हैं और पानी भी सारा सूख गया है, तो यहाँ मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें घी ऐड किया है लास्ट में। इसके बाद हमारे आलू की सब्ज़ी में मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया, तो ये थोड़ा सा जीरा आलू टाइप पाकिस्तानी स्टाइल में मैंने आज कुक किया है। और साथ में मैंने अब बनाया है मिमी के लिए दलिया भी, क्योंकि वो दूध में कुछ भी पाउडर यूज़ नहीं करती है रात को, तो थोड़ा सा उसके लिए दलिया बना लेती हूँ। अगर कुछ भी रात को डिनर नहीं करती है, दलिया पीती है, तो उसका पेट भरा रहता है। सो मैं अभी आप लोग के साथ में कोल्ड एंड कफ की रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे कच्ची हल्दी ली है और साथ में लिया है अदरक और शहद। तो 1 कप से ज़्यादा पानी लेंगे, उसमें मैं ऐड करने वाली हूँ अदरक ग्रेट करा हुआ, हल्दी ग्रेट करी हुई, कच्ची हल्दी। और जब ये 1 कप से ज़्यादा पानी 1 कप या उससे थोड़ा सा कम हो जाए तो इसको हम छान लेंगे और इसमें हम ऐड करने वाले हैं शहद। ये तीनों चीज़ें कोल्ड कफ में बहुत आराम देती हैं। देवजीत को 3-4 दिनों से गले में दर्द है और अभी से मैंने सोचा कि प्रिकॉशन लेते हैं तो बेटर रहेगा, क्योंकि कभी यहाँ कोल्ड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, पता ही नहीं चलता है। और वेदर चेंज हो रहा है, उस टाइम पे इस तरह की रेमेडीज़ करनी ही चाहिए। From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. सो फ्रेंड्स, आज है नेक्स्ट डे और अभी हम लोग घर से निकले हैं और सबसे पहले काम करना था डोनेशन बॉक्स। यहाँ पे इस तरह से रियाद में कई जगह ये डोनेशन बॉक्स रखे रहते हैं,
तो यहाँ पे उनसे लिखा रहता है कि क्या क्या चीज़ें आप डाल सकते हो और क्या क्या चीज़ें नहीं डाल सकते हैं। तो मेरे को कुछ मिमी के कपड़े और देवजीत के कपड़े जो कि मुझे डोनेशन बॉक्स में डालने थे, तो बहुत दिनों से पेंडिंग था ये काम भी, तो सोचा आज सबसे पहले यही काम करते हैं। और घर से निकलते निकलते मन हुआ कि कहीं लॉन्ग ड्राइव पे जाते हैं। रेगुलर बेसिस पे तो हम लोग मिमी को लेके प्ले जोन एरिया या मॉल तो जाते ही रहते हैं। तो हम लोग रियाद के पास में एक टाउन है मोजम्मिया करके, पहले तो निकले थे कासिम के लिए लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं, लेकिन हमें लगा कासिम बहुत दूर हो जाएगा, तो हम लोग मोजम्मिया पहुंचे। हमें वहाँ पे मालूम ही नहीं था कि क्या है, बट जैसे ही गूगल में हम लोगों ने सर्च किया तो मोजम्मिया में हमें एक लेक पार्क दिखाई दिया, तो हमने वहाँ पे अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया। अभी जो है यहाँ पे वेदर गर्म हो चुका है, तो धूप की वजह से ज़्यादा तो भीड़ नहीं थी, बट शाम के टाइम पे शायद यहाँ पे ज़रूर अच्छा सा फन रहता होगा, क्योंकि यहाँ पे कई तरह की एक्टिविटीज़ थी, बट अभी गर्मी की वजह से ये एक्टिविटीज़ बंद थी। तो हम लोगों ने थोड़ी देर डेजर्ट में एंजॉय किया और मिमी ने भी खूब मस्ती करी। वो बिल्कुल नींद के मतलब मूड में थी, क्योंकि वो काफ़ी लॉन्ग ड्राइव थी, तो वो रास्ते में सो चुकी थी। तो चलिए गाइस, मैं व्लॉग को यहीं एंड करती हूँ और मैं आशा करती हूँ आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिएगा। चैनल पे नए हैं तो हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाएगा सब्सक्राइब करके। मैं मिलती हूँ बहुत जल्दी आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना खूब सारा ध्यान रखिए, खूब खुश रहिए और हमारी वीडियोस ऐसी देखते रहिए। बाय बाय, टाटा, टेक केयर, बाय।